बाबा जी लाइव डील कर रहे हैं, दिखाते हैं आपको अल्हम्दुलिल्लाह से, आप लोग देख सकते हैं। ये बकरे देखने मेरे प्यारे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से 2 3 4 5 6 7 बकरों की लाइव डील हो रही है। लाइव डीलिंग दिखा रहे हैं आपको अल्हम्दुलिल्लाह से बकरे के अंदर। ये देखें ये पैसे गिन रहा है बंदा अल्हम्दुलिल्लाह से टोटल। वो कह रहा है ये आंडा है, वो खस्सी को चेक करवा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। खैर व्यूअर्स इनकी अपनी एक ख्वाहिश है तो जितने में लें या ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व मान में होंगे। प्यारे दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह से हम लोग फाइनली पहुँचे हैं मोहम्मदपुर बकरा मंडी की लास्ट अपडेट देने के लिए, क्योंकि आज की लास्ट मंडी है और मंडी में क्या सिचुएशन जा रही है आपको सारी सिचुएशन बताते हैं। तो जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि ईद के बाद भी हम आपको अच्छी और न्यू वीडियो बना के दिखाते रहें। तो प्यारे व्यूअर सबसे पहले लाट आपको ये दिखा रहा हूँ। आज माल मंडी में बहुत ही कम तादाद में आया हुआ, थोड़ा माल आया हुआ है। छोटा माल काफ़ी ज़्यादा है हुआ, बड़ा माल कम आया हुआ है। लोग ले गए हैं मंडियों से यहाँ से ना, बड़े साइडों में लाहौर, गुजरांवाला, इस्लामाबाद, पिंडी, शेखुपुरा, हाफजाबाद, नारोवाल, शकरगढ़, यानी कि पाकिस्तान के जितने भी बड़े शहर थे सारे व्यापारी वहीं पहुँच चुके हैं। ये सबसे पहले भाई को आपको बकरे दिखा रही हूँ, ये आप लोग चेक कर सकते हैं। अभी भी ये देखना चाह रहे हैं कि लास्ट मंडी इधर की कैसी जाती है, क्योंकि कोई दोस्त ऐसे होते हैं जो बेचारे लाहौर नहीं जा सकते, वो यहीं पे माल बेचते हैं। अदू कितनी बकरन? 15। ये तो कम है ना। और अच्छा ये 2 ये अच्छा ये जो 13 खड़े हैं इनका कितना मांग रहे हैं अब्दुल भाई? देने वाली आज आखिरी मंडी है, वैसे तो इधर आना तो कस्टमर। हाँ दोस्तों ये बता दूं बुध की मंडी अभी यहाँ पे लगनी है, एक डेरा गाजी खान की ना। 1.5 लाख रुपए ये मांग रहा है बकरों का। आप लोग चेक कर सकते हैं कितने बड़े साइज़ के बकरे हैं और हैवी वेट के। अच्छा भाई फाइनल कितने में दोगे यार? देने वाली बात नहीं, देने वाली बात करो। 5-5 हज़ार रुपये दोस्तों ये कह रहा है, कम कर दूंगा। 1,45,000 बोल रहा है, लेकिन अगर मैं आपको बताऊं ना मैक्सिमम 1,30 के राउंड पाउंड में बनना ठीक है। अच्छा दोस्तों ये लाजमी बताइएगा कि कमेंट में आपके इलाके में मंडियाँ कैसी जा रही हैं। अच्छा ये बड़े साइज़ के बकरे आपको ये भी दिखा रहा हूँ, माशाल्लाह से ये भी काफ़ी खूबसूरत हैं और प्यारे बकरे हैं। टोटल कितने बकरे हैं ये भाई से पूछते हैं। ये 2, ये 4, ये 6 बकरे माशाल्लाह से खूबसूरत बकरे हैं। कितना मांग रहे भाई? नहीं देने वाली बात। लाहौर में जाओगे? कब जाओगे? बुध वाले दिन जाओगे? बुध की मंडी देख के जाओगे? अच्छा दोस्तों ये कहता है लाहौर जाऊंगा, बुध की मंडी देख के जाऊंगा। 1,80,000 रुपये डिमांड करें इन बकरों के। तो आप बताओ आपके इलाके में ये बकरा कितने का होता है? लेकिन मेरे अंदाजे के मुताबिक ये रेट ज़्यादा बता रहा है, काफ़ी ज़्यादा बता रहा है। आगे चलते हैं आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे भाई। ये आप लोग जानवर देख लें, आज की मोहम्मदपुर मंडी की आपको अपडेट दी जा रही है, ठीक है मेरे भाई। अच्छा ये लॉट भी आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से, ये भी आप लोग चेक कर सकते हैं। छोटे साइज़ के बकरे हैं बिल्कुल ही, यानी कि मैक्सिमम इनका जो रेट होना चाहिए ना, मैं आपको एक अंदाज़ा बता दूँ, ये बन जाएंगे दोस्तों 65 के राउंड बाउंड के बकरे। तो आगे चलते हैं आपको और भी मंडी की अपडेट देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। आप लोग देख लें ये आज बकरा मंडी हम लोग कहाँ पहुँचे हैं, मोहम्मदपुर की मंडी की अपडेट देने। छोटे बकरे भी आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह से, वीडियो हमारी कंप्लीट देखने कुर्बानी 2025 वाले। बस माशाल्लाह से ये लॉट भी आपको दिखा रहा हूँ। अभी ना अच्छे बकरे तो नहीं है, ज़ाहिर बात है, नॉर्मल भी हैं, क्रॉस वाले भी हैं। ये 2, 4, 6, 8 बकरे खड़े हैं। ये इनका भी रेट वगैरह पूछते हैं भाई से और ये क्या मांगते हैं और कितने में देंगे, ये आप लोग चेक कर लें। ये मेरे ख्याल से आंडा लग रहा है मुझे। बाकी 8 बकरे भी देख लें, खूबसूरत हैं, यानी कि राजनपुरी प्योर में तो नहीं है, अबलग प्रिंट के अंदर है। और इनका ये रेट क्या मांगता है भाई और कितने में देंगे? शोर शराबा काफ़ी ज़्यादा है भाई। कितना मांग रहे हो रेट? फाइनल कितने में दोगे? 75 माशाल्लाह यार, अभी भी मुनासिब रेट दे रहा है। ये देखिए 75 हज़ार रुपये इसने बताया। बकरे आप लोग चेक कर सकते हैं। अच्छा व्यूअर्स माशाल्लाह से ये लॉट भी आप लोग चेक कर सकते हैं, बिल्कुल ही ज़बरदस्त लॉट है ये। टोटल अदू कितनी बकरन? 14। क्या मोल मांगते हुए? 1,10,000। फाइनल देने वाली बात कितने में हो जाएगी? जो प्यार मोहब्बत है, फाइनल 1 के। अच्छा दोस्तों 1 लाख रुपए ये बता रहे। यही बकरा 2 हफ्ते पहले यहाँ पे मिल रहा था 80 का, 85 का, और ये अभी आज इसका रेट ज़्यादा बनना, लेकिन अभी भी इसका रेट यही होना चाहिए 80-85 से ऊपर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बाकी खैर लास्ट मंडी है, ज़ाहिर बात है थोड़ा सा रेट तो ऊपर होता है। तो बाकी आपने बताना है लाहौर में क्या सिचुएशन है। तो बाकी मेरे प्यारे दोस्तों बकरे आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत हैं और अल्हम्दुलिल्लाह से भरे हुए वज़न के हैं। आगे दरमियाने साइज़ वाले बकरे भी दिखाते हैं, फुल साइज़ वाले बकरे भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह से, मज़ा आएगा। और ये जोड़ी खड़ी है, ये आप लोग चेक करना। वे जोड़ी है, क्या मूल मंगते हुए जोड़ी था? फाइनल कितना है पर्सन? ये देखें अगले साल का है माशाल्लाह से, 1 लाख रुपए बता रहा है।
इनकी डिमांड देखें आप लोग मेरे भाई माशाल्लाह से। ये माल काफ़ी बिक रहा है, छोटा माल भी ना, ये आप लोग चेक कर सकते हैं, खूबसूरत क्वालिटी वाले और ज़बरदस्त VIP बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलकर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। यार माशाल्लाह से ये लॉट भी आप लोग चेक कर सकते हैं। और ये देखें ना, ये काफ़ी खूबसूरत बकरा खड़ा हुआ है, ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें टैडू में आते हैं ये माशाल्लाह से बरबरों के अंदर। ये आप लोग देख लें। चाचू इन्हें क्या मुल मंगते हुए? फाइनल कितना ना बस डे वाली गाल करो, ये ना करो, शौकी बाजी ना हो। 1,80,000 रुपये में। अच्छा, आपका कोई नंबर है बताओ? 0303 4450 आगे 816। ये नंबर बता दिए दोस्तों। इनके साथ रब्ता करने के लिए 80,000 रुपये भी इस बकरे का बता रहा है। लेकिन ये वाले बकरे जो है ना मेरे प्यारे दोस्तों, इनका मैक्सिमम यही रेट जा रहा है अभी 90 यानी कि 85 75 के राउंड बाउंड के बकरे ये जा रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं, मज़ीद आपको और जानवर दिखाते हैं। रश काफ़ी ज़्यादा है मंडी में ना, लेने वाले ख़रीदार बहुत आए हुए हैं, लेकिन यह कि अभी तक परचेजिंग शुरू नहीं की है कस्टमरों ने ना। एंड में फिर कोई कहते हैं एंड में लेंगे। और ये तीनों भी आपके हैं, ये भी खसी हैं, ये भी खसी हैं। इनके साथ रब्ता कर लीजिएगा मेरे प्यारे भाई। इनका रेट वगैरह आप लोग खुद देख लें। माशाल्लाह से बड़ी खूबसूरत चीज़ें, VIP चीज़ है, कमाल की चीज़ है माशाल्लाह मेरे भाई। और इनका खैर मैं आपको रेट बता रहा था, इनका भी आपने रेट चेक किया है कि रेट वगैरह इन्होंने दिया है आपको मेरे प्यारे भाई माशाल्लाह से। और ये 4 बकरे ये देख लें, ये मेरे प्यारे भाई तकरीबन 65 के राउंड बाउंड के बकरे हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये लाट जैसा कि मैंने आपको बताया, इस तरह का माल ज़्यादा बिक रहा है। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। और ये बकरे आप लोगों ने चेक कर लिए हैं दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। अभी आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं। ये कांडल बकरा खड़ा है, इसका रेट पूछते हैं। चाचू इन्हें क्या मूल मंगते भैया? फाइनल कितना था बानवे से? 70,000 रुपये का धुंधा है, पक्का खीरा है दोस्तों, खीरा बकरा है। 70,000 रुपये इसका बताया जा रहा है। और आगे चलते हैं, ये सामने वाली लॉट में भी आपको दिखाते हैं मेरे भाई माशाल्लाह से। चाचा ढूंढें कितना मूल मंगते हुए? हाँ एक 20 है। फाइनल कितना था से? 90 दे नहीं? हाँ या ना पैसे चाह गए? 90 देनी, मैं पैसे देना 95 दे देनी। चल तेरी मर्जी है चाचा। 95,000 रुपये दोस्तों मैंने इनको बोला, ये नहीं मान रहा। यहाँ पे मैं मंडी में बेचूँ ना, लाख से ऊपर के बिक्रे के हैं बकरे। और ये बकरे भी आप लोग चेक कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। ये कितनी अंतरा है ना दो? इन्हें क्या मूल मंगते हुए? 75 फाइनल कितना है? 70,000 रुपये के फाइनल बनेंगे। ठीक है व्यूअर्स, आगे चलते हैं, मज़ीद आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं। आगे चलते हैं, आपको और भी जानवर दिखाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। ये जोड़ी देखिए, छोटी जोड़ी है। कितना रेट मांगते हैं? 1 लाख। फाइनल कितने में दोगे? बड़ा रेट है यार। और ये बकरे आप लोग देख लें, भी छोटे साइज़ के बकरे भी आपको दिखाता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों। यह देखें ना, ये सारे लॉट सेल हो गई है। 2 4 5 6 7 बकरे। तो आपकी अपनी एक समझ की बात है। आगे चलते हैं, आपको और भी मंडी का विजिट करवा देते हैं आपको। और ये लॉट खड़ी मेरे दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से। इनका रेट भी पूछते हैं। 2 4 6 बकरे हैं। कितना रेट मांग रहे हो? फाइनल कितने में दोगे? देने वाली बात 70,000 रुपये में बता रहे हैं मेरे प्यारे भाई, आप लोग देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। और ये लॉट देखें ना, 2 4 6 8 10 12 14 बकरों की लाट है अल्हम्दुलिल्लाह से टोटल। ये भाई क्या मांगता है और कितने में देगा अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोग चेक कर सकते हैं। इस 14 इकट्ठे 14 के 14 एक साथ बकरे हैं मेरे प्यारे भाई, आप लोग देख सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत बकरे हैं और प्यारे बकरे हैं। इनका कितना मांग रहे रेट आप भाई? मंगाने के 95 फाइनल है ना, 50 देने वाली बात 50 माशाल्लाह भाई। 85,000 रुपये कह रहे हैं, मज़ीद भी कमी। लास्ट मंडी अभी बुध की एक और मंडी रहती है मेरे प्यारे भाई। कल चौक आज़म की भी मंडी लगनी है, यानी कि मज़ीद वहाँ पर भी अभी चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं माल आने के और माल बिकने के भी। और ये 3 बकरे ये भी देख लें मेरे प्यारे भाई। इतने ना किए मल मंगते 10 फाइनल कितने % खसी है ना अंडलन? फाइनल 10 75,000 रुपये भाई ने बताया मेरे प्यारे भाई। ये लाट मुझे मुनासिब लगी है। अगर 75 के राउंड बाउंड में बन जाए ना बकरे, तो माशाल्लाह से ये बकरे ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह से। आगे चलते हैं, इधर आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते हैं मेरे प्यारे भाई। ये आप लोग बकरे देखें ना, 1 2 3 4 बकरे ये खड़े हैं। इसका पूछते हैं भाई से। लाला ओ लाला, इन्हें 4 था क्या मूल मंगते? फाइनल कितना करा दे वाली गाल? 85,000 रुपये में फाइनल बता रहा है मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से। बकरे आप लोग चेक कर सकते हैं। आगे चलते हैं, ये सामने वाले लॉट भी आपको दिखाते हैं। ये माशाल्लाह से भाई ने लिए हैं मेरे ख्याल से बकरे।
ये आप लोग चेक कर लें। ये ले लेने कितने आए हो सर? लाहौर में रेट कैसा लगा लाहौर की बनिस्बत? बेहतर है, काफ़ी बेहतर है। अच्छा, तो माशाल्लाह से अपनी कुर्बानी के लिए सेल परचेज अपनी कुर्बानी के लिए मंडी में कोई फराड कोई धोखेबाजी तो नहीं हो सकती, रेट मुनासिब मिला है और खुश होके जा रहे हैं सर मंडी में। कितने बकरे लिए भाई? हमने लिए 10 बकरे लिए। अच्छा, अभी और लेने हैं या पूरे हो गए? अच्छा माशाल्लाह, ये भाई भी साथ आए हुए सारे लाहौर से हैं भाई जी। कहाँ से? इकबाल टाउन से। रेट कैसा मिला है भाई? लाहौर से सही मिला है आपको ना? मोहम्मदपुर में आने का यानी कि आपको फ़ायदा हुआ है ना? चले अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला आपके अपनी कुर्बानी के लिए लिए हैं ना? अपनी कुर्बानी के लिए लिए भाई ने माशाल्लाह से। ये 10 बकरे आप लोग चेक कर सकते हैं। ये लाहौर से आए हैं इकबाल टाउन से अल्हम्दुलिल्लाह से। भाई की मुलाकात भी करवाई है, आपने इनका खुद रेट भी देखा है कि भाई ने क्या बताया अल्हम्दुलिल्लाह से। रेट तो खैर वो नहीं बताना चाह रहे थे कि अपनी कुर्बानी के लिए लिए उन्होंने। तो आगे चलते हैं, हम आपको और भी मंडी का विज़िट करवा देते हैं मेरे भाई। ये बब्बर शेर खड़ा है माशाल्लाह से, इसका रेट चाचा क्या मूल मंगते हुए? मोल फाइनल कितना है बरसे? चाचा इन्हें को चंगा चंगा लाख लाख का बकरा मिल रहा बहुत। चलो उठाओ के। अच्छा, ये लाट देखें ना व्यूअर्स माशाल्लाह से 2 4 6 7 बकरों की ये लाट भी खड़ी हुई है। इसका रेट वगैरह भाई से पूछते हैं क्या मांग लाला क्या मूल मांगते हुए? फाइनल कितना है बस? 80 हज़ार का। लाहौर में सनिता नहीं बिकते कितने ने बन बिरा फाइनल तो 80 10 नहीं सारे खिलते बनता जो होता है। अच्छा दोस्तों, ये बता रहे हैं 80 हज़ार। असल में ना कस्टमर खड़े हुए हैं ज़रा इस वजह से, लेकिन इसका रेट जो है ना 55 के राउंड पाउंड के अंदर है, इससे ऊपर के नहीं है। आगे चलते हैं, मज़ीद आपको और भी मंडी के जानवर दिखाते हैं इंशाल्लाह से। वीडियो कंप्लीट देखें। तो ये लॉट देखें ना मेरे भाई, इसका खैर रेट पूछा था मैंने और इनका भी पूछ लिया था, और कौन कौन सी लाटें रहती हैं वो आपको दिखाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। ये लाट करिए, इसका रेट पूछते हैं। चाचा क्या मूल मंगते हुए ना मोल जी? 80 हज़ार पुट्ठा मंगते। फाइनल कितना है बर्तन फिर मैं निकाल 70 थे। अच्छा जी, 70 हज़ार रुपये के बनेंगे माशाल्लाह से। आप लोग चेक कर लें भाई, काफ़ी खूबसूरत और प्यारे बकरे हैं। आगे चलते हैं, मज़ीद आपको और भी जानवर वगैरह दिखाते। और ये अंडल बकरा खड़ा है, इसका रेट पूछते हैं भाई से क्या मांगता है। ये भी आप लोग चेक कर सकते हैं मेरे प्यारे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से। लाला क्या मूल मंगते हो? 1,50,000। फाइनल कितना ना बढ़ से पुरते करें ज़रा? 1,20,000 रुपये का फ़ाइनल बनेगा दोस्तों। हाँ या ना वाली बात है, कमी पेशी कह रहे नहीं होगी जी। आगे चलते हैं, मज़ीद आपको और जाना दिखाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। प्यारे दोस्तों, ये दोस्तों के जानवर आपको दिखा रहा हूँ। ये लोडिंग हो चुकी है, पहले आपको जानवर नहीं दिखा सके थे, अभी आए दोस्तों से मुलाकात वगैरह कराते हैं। छोटा सा एक क्लिप बना रहे हैं, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बना रहे। ये दोस्तों से पूछते हैं कितने जानवर लिए और इन्होंने यहाँ पे आके कैसा लगा। सारी मालूमात ये भाई आपको खुद देंगे। पहले मैं आपको ज़रा बकरे दिखो सर, ज़रा साइड तो ना। ये माशाल्लाह से भाई ने कितने बकरे लिए और इनको यहाँ पे आके कैसा लगा और टोटल इन्होंने कितने जानवर परचेज़ किए हैं। अगर आप भी अभी भी माल लेना चाहते हैं, अभी भी 1-2 मंडियाँ भी हमारा फार्म, अभी भी आपको जानवर आपको अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे फार्म पे अवेलेबल मिलेंगे। अभी हैं प्यारे भाई से मुलाकात करा देते हैं और इनसे पूछते हैं ये कौन सी जगह से आए और इनको यहाँ पे आके कैसा लगा। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं भाई? ठीक है, तबीयत से ठीक है? अच्छा प्यारे भाई, सबसे पहले अपना तारुफ करा दें। मेरा नाम मोहम्मद पाशा। ज़रा ऊँचा बोले। मेरा नाम मोहम्मद पाशा। ठीक है। लाहौर सगियाँ पुल से हूँ। ठीक है। तो शाहजेब भाई के पास आया था जी। बकरे लेने, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह ले लिया, मुनासिब रेट में मिल गए हैं। अच्छा आप मुझे ये बताएं, आप संगिया से आए, वहाँ पे तो माशाल्लाह माल भी काफ़ी ज़्यादा है, तो आज कौन सा दिन है आप इधर आए? आज पीर का दिन है। हाँ। और उधर रेट बहुत ज़्यादा था। अच्छा, इसकी वजह से शाहजेब भाई के पास आए। तो उधर आप अपनी मंडी में आपने संगिया पे भी देखे, शाहपुर गए थे, वहाँ पे माल कैसा था? शाहपुर में जो बकरे थे नहीं, अच्छा। और सगिया में थे, उधर रेट बहुत हाई था। हाँ। इसीलिए शाहजेब भाई के पास। अच्छा, अभी भी आप मुतमईन होके जा रहे हैं सर जी? आपको जितना माल लिया आपने अल्हम्दुलिल्लाह से, तो अभी भी क्या दोस्तों कहना चाहते हैं, लाहौर से इधर आना चाहिए, माल लेके जाना चाहिए? इधर शाहजेब भाई के पास आना चाहिए। इनके पास और बकरे बहुत खूबसूरत पड़े हैं। हाँ। वो जितनी हमारी रेंज थी हमने अपने कुर्बानी के लिए ले ली हैं और बाकी इनके पास अवेलेबल है। अच्छा, आप अल्हम्दुलिल्लाह से अपना संगिया यानी कि मेन संगिया पे ही बैठे हो आप, मुतमईन होके जा रहे हैं। दोस्तों को क्या पैगाम चाहना चाहते हैं? इधर रहना, खाना पीना, जानवरों का बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह, सारा ना किसी चीज़ की टेंशन है, खाना पीना भी इधर ही, और
पिक भी आपको यही कर लेंगे शर्जील भाई। सारा गाड़ी कितने में करा के दिए सर लाहौर के लिए? 27,000 27,000 रुपये में जानवर माशाल्लाह से गाड़ी करा के। टोटल कितने जानवर थे? 11,000 11 थे। तो इसकी क्या वजूहत थी? बस पे तो कितना किराया लगना था? तो बस पे फिर भी वही साथ था और इस पे हम खुद साथ जा रहे हैं। अच्छा। बस पे अगर जाते तो वो लेट हो जाना था और जो चीज़ हम अपने साथ ले जाए वो ज़्यादा बेहतर है। चलें ठीक है अभी सर जी, मुतमईन है पाशा भाई आप? ठीक है दोस्तों, ये भाई का इंटरव्यू आपको दिखा दिया अल्हम्दुलिल्लाह से। जानवर आप लोग देख सकते हैं मेरे प्यारे भाई, काफ़ी खूबसूरत और प्यारे जानवर लिए। ये टोटल आप लोग जानवर वगैरह देख सकते हैं। ये आज की हमने परचेजिंग की है पीर वाले दिन के अल्हम्दुलिल्लाह से। तो बाकी आपको भी चाहिए ऑनलाइन भी आपको भिजवा देंगे, अगर आप खुद आना चाहें तो आप खुद भी आ सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।